फ्रेंड्स नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम लोग फ्रेंड्स सोनी का एलईडी टीवी रिपेयर करेंगे और ये जो टीवी है इसमें नो ऑडियो का फॉल्ट आ रहा है। ठीक है, टीवी जो है अभी हमारा ऑन है। ये देखिए वॉल्यूम जो है अभी, टीवी जो है हमारा ऑन है। इसमें लगाते हैं पेन ड्राइव, ठीक है, और कोई सॉन्ग प्ले करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, एक वीडियो को हमने प्ले किया है और वॉल्यूम को फुल करते हैं। देखिए मैक्सिमम पे है वॉल्यूम, वॉल्यूम हमारा पूरा फुल है। इसके बावजूद भी टीवी में कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो इस केस में क्या करेंगे, सबसे पहले हमको जो चेक करना है वो है, टीवी को ऑफ कर लेते हैं पहले रिमोट से। ऑफ हो गया। सबसे पहले स्पीकर को चेक करेंगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमने मल्टीमीटर को रखा है बीप के रेंज में। ठीक है, ये बीप आना चाहिए। और ये लेफ्ट साइड का स्पीकर देखें, ये बीप दे रहा है, 8 ओम वैल्यू भी आ रहा है। ये स्पीकर भी सही है। तो फिर खराबी कहाँ होगा? खराबी होगा हमारा मदरबोर्ड में। तो अब देर ना करते हुए हमें क्या करना होगा, मदरबोर्ड को बाहर निकालना होगा। ठीक है, और बाहर निकाल के फिर इसको डायग्नोस करेंगे, चेक करेंगे कि आखिर मदरबोर्ड में कमी कहाँ पे है, दिक्कत कहाँ पे है। और फॉल्ट पकड़ने के बाद फिर इसको रिपेयर करेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहते हैं कि एलसीडी एलईडी टीवी का कंप्लीट रिपेयरिंग सीखे और ऐसे जगह से रिपेयरिंग सीखे जहां से सीखने के बाद आपको बार बार दोबारा सीखने की ज़रूरत ना पड़े। टोटल काम आपको समझाया जाए, मदरबोर्ड, पावर सप्लाई, पैनल, सॉफ्टवेयर। अगर आप कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं और वो भी वाजिब खर्च में, तो हमारे इंस्टीट्यूट पे ज़रूर विजिट करें। इंस्टीट्यूट का नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या वीडियो के नीचे नंबर जो है स्क्रॉल करते रहते हैं, उन पे आप फ़ोन कर सकते हैं। तो चलिए अब बोर्ड को लेके चलते हैं अपने टेबल पे। देखें फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका स्पीकर का कनेक्टर है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको स्पीकर के पॉइंट पर ग्राउंड से कंटिन्यूटी चेक करना है, इसका इम्पीडेंस देखना है कितना है। इसके लिए मीटर को सेट करते हैं डायोड के रेंज में। और रिवर्स में चेक करना है, लाल वाला रखेंगे कहाँ, लाल वाला प्रोब, पॉजिटिव प्रोब को ग्राउंड पे, और स्पीकर के सभी पिन पे बारी बारी से टच करके वैल्यू देखेंगे कितना आ रहा है। 594, इस पर भी 594, ये वाले पर भी वही है वैल्यू, और लास्ट वाले पे भी, लास्ट पे नहीं है क्या, सॉरी यहाँ, हाँ लास्ट वाले पे भी सेम वैल्यू आ रहा है। मतलब ये हुआ कि स्पीकर लाइन में तो कोई शॉर्टिंग नहीं है। और इसमें ऑडियो आईसी की अगर बात करें तो फ्रेंड्स, ऑडियो आईसी जो है वो बोर्ड के इस साइड लगा हुआ है, देख रहे हैं, कनेक्टर यहाँ है। तो आईसी जो है हमारा यहाँ पर है। यहाँ पे पीएफ वगैरह लगे हुए, इन सबको ज़रा देख लें, क्योंकि बेसिक टेस्टिंग तो हमारा यही कहता है। पे ये स्पीकर जो है हमारा, सॉरी ये पीएफ, क्षमा चाहेंगे, ये पीएफ जो है बीप आ रहा है, मीटर पर दिखाएंगे सर, हाँ ये बीप आ रहा है। यहाँ पे भी बीप आ रहा है, ढंग से थोड़ा, हाँ ये बीप आ रहा है इस पीएफ पे। अब देखिए ये पीएफ किस साइड से है, ये पीएफ अपना इस साइड से है, इधर। और यहाँ पे एक फ्यूज भी दिख रहा है हमें, है ना, छोटा सा, क्योंकि सोनी के बोर्ड में, थोड़ा अच्छे से लाइट दिखाइए, ये देखिए ये फ्यूज जो है हमारा, ठीक से, ये फ्यूज, इसको चेक करते हैं। तो देखिए ये कुछ भी वैल्यू नहीं शो कर रहा है। अब देखिए, अब यहाँ से एक बात समझ में आती है कि अब ग्राउंड से कंटिन्यूटी चेक करेंगे तो फ्यूज का एक साइड शॉर्ट बता रहा है, जबकि नहीं होना चाहिए। और एक साइड अगर देखें तो ये देखिए, इस कनेक्टर से क्या होता है कि पावर सप्लाई से 3.3 वोल्ट, 12 वोल्ट, इस तरह का जो सप्लाई होता है वो दिया जाता है। तो फ्यूज का ये वाला सिरा देखिए, ये पावर सप्लाई से है।
अब देखिए, अब मामला क्लियर हो चुका है। होता क्या है कि यहाँ से जो 12 वोल्ट जा रहा है फ्यूज में गया पहले, फिर फ्यूज से निकला, तो फ्यूज से निकलने के बाद आईसी को चला गया ये सप्लाई 12 वोल्ट वर्किंग सप्लाई के रूप में। तो फ्यूज से निकलने के बाद जब ये 12 वोल्ट आईसी में जा रहा था तो यहाँ पर क्या था, पीएफ जो था हमारा नॉन पोलर कैपेसिटर, ये शॉर्ट था, जिसके कारण क्या हुआ कि ये जो फ्यूज है हमारा वो फ्यूज ओपन हो गया है। अगर यहाँ पे सीधा फ्यूज बदल देंगे तो क्या होगा, पावर सप्लाई से जो 12 वोल्ट आएगा ये आईसी में जाएगा और आईसी सीधे उस वोल्टेज को ड्रॉप कर देगा और टीवी ऑन भी नहीं होगा। तो एक तरह से अच्छा हुआ कि ये फ्यूज ओपन हो गया, कम से कम टीवी तो ऑन है। तो फ्यूज को तो लास्ट में हम लोग चेक करेंगे या चेंज करेंगे, जंपर भी कर सकते हैं। पहले तो हमको ये दोनों पीएफ से निपटना होगा, इनको निकाल के देखते हैं, एक एक पिन ओपन करके देखते हैं कि शॉर्टिंग गया कि नहीं गया, तो करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये दो पीएफ हमारा सस्पेक्टेड है। एक बार इसको ओपन किया और एक बार इसको ओपन किया। अब देखिए ओपन करने के बाद ज़रा देखें कि शॉर्ट कौन है भाई। अच्छा, इससे पहले क्या करते हैं कि ग्राउंड से देखते हैं ये पीएफ का अगला सिरा। देखिए फ्रेंड्स, ये शॉर्टिंग बताना बंद कर चुका है, यानी इन दोनों में से कोई एक पीएफ शॉर्ट होगा। अब देखते हैं आराम से, ये शॉर्ट है क्या, तो शॉर्ट है नहीं। देखिए ये पीएफ फ्रेंड्स शॉर्ट है, इसको पीसीबी से बाहर निकाल लेते हैं। आ जाओ बाहर। अब देखिए, अब आराम से चेक करें दोस्तों। देखिए बीप आ रहा है ना, यही पीएफ हमारा शॉर्ट है, जिसके कारण सप्लाई यहाँ तक पहुँचने नहीं दे रहा था और ये फ्यूज जो है हमारा ओपन हो जा रहा था। तो ये तो चेकिंग करने के दरमियान ये खामखा निकल गया, तो इसको क्या करते हैं कि इसको वापस से जोड़ देते हैं सोल्डिंग आयरन से ही, और वहाँ पर क्या करेंगे कि ऐसा ही एक पीएफ, दूसरा पीएफ इंस्टॉल कर देंगे। कुछ लोग खासकर जो नए लोग हैं या मोबाइल रिपेयरिंग से संबंधित, वो क्या सोचते हैं कि ये पीएफ ना भी लगाएंगे तो भी काम हमारा चल जाएगा। तो एक बात ध्यान में रखेंगे कि कोई भी आईसी जब वर्क करता है तो वो अपने सप्लाई लाइन से थोड़ा सा वेवफॉर्म रिलीज करेगा, और ये वहाँ पे फिल्टर ना हो लगा हुआ तो ये वेवफॉर्म लौट के वापस फिर आईसी को डिस्टर्ब कर सकता है। तो इसलिए पीएफ का होना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पीएफ शॉर्ट था उसके जगह पे एक दूसरा पीएफ लगा दे रहे हैं हम लोग। ये ना भी लगाएंगे तो काम चलेगा, लेकिन आपको बताया ही है मैंने कि लगाना क्यों ज़रूरी है। ठीक है, ठीक क्या करना है कि इस घटना में हमारा जो फ्यूज था वो बेचारा ओपन हो गया था, तो अब ऐसा फ्यूज तो फिर दूसरा किसी बोर्ड से ढूंढना होगा। तो ऐसा करते हैं कि इसको निकाल के बाईपास ही कर देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पतला वायर लगा के और इसको बाईपास किया जा सकता है। फ्रेंड्स, इसको करते हैं हम लोग बाईपास। अच्छे से एक यहाँ जोड़ दिया और एक यहाँ, ये छोटा सा जंपर करके इसको बाईपास करेंगे और फिर टीवी में लगा के चेक करेंगे कि फिर रिजल्ट क्या है हमारा। ये एक्स्ट्रा जो तार है इसको काट दीजिए, ठीक है। लगाना तो हुआ टीवी में। ये हमारे पुराने स्टूडेंट है सोनू बोर्ड को फिट कर रहे हैं। सोनू भी बहुत अच्छा टीवी रिपेयर करते हैं और पटना में ये खुद का सर्विस भी चलाते हैं। तो अगर पटना में किन्हीं को टीवी रिपेयर करवाना हो तो सोनू से संपर्क कर सकते हैं। क्यों सोनू? हाँ सर। क्या नाम है तुम्हारे सर्विस का? हिंदुस्तान सर्विस सेंटर। ठीक है, चलो टीवी को अभी स्टैंड बाई में इसको ऑन कर लेते हैं। ठीक है, ये ब्लिंक दे रहा है, लगता है केबल ठीक से नहीं लगा, एलवीडीएस केबल। फिर से लगा लेते हैं। तो टीवी हमारा ऑन है और इसमें अब पेन ड्राइव लगा के कोई सॉन्ग प्ले करते हैं। लग जा भाई पेन ड्राइव। हाँ, हो गया।
देखिए अभी टिंग से आवाज़ आया, शायद आपने सुना होगा। नहीं, देखिए ये टिंग टोंग आवाज़ आ रहा है ना, ये टिक टिक कर रहा है। यही चीज़ ढूंढ रहे थे हम लोग, यही आना चाहिए था, टिंग टोंग की आवाज़। तो आई होप आप समझ ही सकते हैं कि अब आ ही जाएगा वीडियो। चलो, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है तो वॉल्यूम को कम कर देते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि कोई भी गाना चलाना वो कॉपीराइट का उल्लंघन होगा। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि कितनी आसानी से हमने इस टीवी को रिपेयर कर दिया। आप भी चाहते हैं कि टीवी रिपेयरिंग का, एलईडी टीवी रिपेयरिंग का कंप्लीट कोर्स करें, और ऐसा कोर्स करें कि सीखने के बाद जाके सीधा काम कर सके। ऐसा नहीं कि जाने के बाद भी आप फंस रहे काम में, तो ये नहीं। आप कंप्लीट रिपेयर करना चाहते हैं, साथ साथ आपके आसपास जो मैकेनिक लोग जो पहले से टीवी रिपेयर कर रहे हैं, जो काम उनके यहाँ फंसता है, वो सब भी काम कर सके, तो हमारे इंस्टीट्यूट पे ज़रूर विजिट करें। कोर्स के बारे में अधिक जानकारी जो नंबर डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं या जो वीडियो के नीचे स्क्रॉल कर रहे हैं उन पर फ़ोन करके आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। थैंक यू।